नमस्कार दोस्तों, राहुल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में असम राइफल हवलदार क्लर्क भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि इस भर्ती में किस प्रकार से टाइपिंग कराई जाती है और कैसे कराई जाती है, सारा कुछ डिटेल इसमें बताने वाले हैं। ध्यान दीजिएगा, इस बार टाइपिंग कैसे होगा, पिछली साल टाइपिंग कैसे हुआ था, कितने लड़कों का बैच बनता है इसमें, और टाइपिंग टेस्ट कब होता है, फिजिकल के बाद होता है या फिजिकल के पहले। यानी कि 1, 2, 3, 4, ये 4 पॉइंट पे डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपको बता दें कि मेरा जो ये चैनल है, आपको दिख रहा होगा, इसका लोगो आप यहाँ पे राहुल प्लेटफॉर्म, इस पे ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट होने वाले हैं। तो अगर जो भी भर्ती से रिलेटेड अपडेट आएगी वो मेरे चैनल के माध्यम से आपको मिलेगी। उसके अलावा चैनल पे ऑनलाइन क्लासेस भी स्टार्ट होने वाले हैं। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चलिए बताते हैं टाइपिंग टेस्ट के बारे में। आपको बताते हैं कि इस बार टाइपिंग टेस्ट वहाँ पे कैसे होगा, किस प्रकार से वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होता है। तो सबसे पहले आपको पहले बताएंगे कि पिछले साल टाइपिंग कैसे हुआ था, इसके बाद बताएंगे कैसे टाइपिंग होगा इस बार। तो आपको बता दें कि पिछली साल जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था वो सॉफ्टवेयर पे ही हुआ था, और आपको स्क्रीन पे जो भी था स्क्रीन पे आपको शो कर रहा था पैराग्राफ, और उसको देख करके आपको 10 मिनट में 350 वर्ड टाइप करने थे, और उसमें 5% छूट थी। यानी कि 5% आप गलती करेंगे तो आपको सेलेक्ट कर लिया जाएगा। इसके बाद कितने लड़कों का बैच बनता था इसके बारे में बताएंगे। तो लगभग 30 से 40 लड़कों का इसमें बैच बना करके और टाइपिंग के लिए वो लोग भेजते थे। इसके बाद आपको बता दें कि टाइपिंग टेस्ट कब होता है और फिजिकल के बाद होगा या पहले। इस बार आपको बता दें कि कैसे होने वाला है। तो आपको बता दें कि इस बार भी सेम वही प्रक्रिया होने वाली है जो पिछली साल हुई थी। यानी कि इस बार भी टाइपिंग उसी प्रोसेस से होगी जो पिछली साल हुई थी। सबसे पहले आपको रनिंग करवाया जाएगा, और रनिंग के बाद आप जो स्टूडेंट फिजिकल पीटी और डॉक्यूमेंटेशन में फिट होंगे उनका ही टाइपिंग उसी दिन या अगले दिन करवा लिया जाएगा। सारा प्रोसेस इस वीडियो में यही देने वाले थे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इसके बाद मिलते हैं अगले वीडियो में, कुछ अलग लेकर के। कमेंट करिए, कमेंट का आंसर ज़रूर देंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस पे ऑनलाइन क्लासेज बहुत जल्द स्टार्ट होने वाले हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।